चाचा मत देखो, प्यार हो जाएगा तुम्हें। कम मर्यादा रखिए, थोड़ी मर्यादा रखिए। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू दी वीडियो। सो भाई आज हम जा रहे हैं अरावली संडे राइड पे। What the fuck was happened? भाई मैटर हो गया। भाई वो बहुत पीछे रह गया भाई, दिख ही नहीं रहा भाई, पता नहीं कहाँ रह गया। आ गया। मैं हमसे देता स्कूटी वाला जा रहा भाई। भाई ये कैसे चला रहा स्कूटी, कट मार रहा भाई स्कूटी से वो देखो भाई। तो चाचा मत देखो, प्यार हो जाएगा तुम्हें। तो भाई हम अभी पहुंचने वाले हैं थोड़ी देर में, और भाई अभी काफ़ी दूर आ चुके हैं। भाई ऑफ रोडिंग का मजा लेते हुए फुल। ओ भाई चिरू भी ऑफ रोडिंग कर रहा है भाई ड्यूक से ऑफ रोडिंग कर रहा बंदा, देख रहे हो। अब मुझे लग रहा है इंडिया के अंदर रहने के लिए तो भाई ऑफ रोडिंग बाइक ज़्यादा ज़रूरी है एज़ कम्पेयर टू स्पोर्ट्स बाइक। भाई बैच जो गड्ढे इतने यहाँ पे। A few moments later. नहीं हो ऐसी बात नहीं भाई, रोड देख रहे हो कितना चिकना है एकदम। कुछ साइडों में तो गड्ढे होते ही है, तुम्हें पता है। कभी कभी बीच में भी आ जाते हैं यार। मजा आ गया भाई। तो भाई मुझे तो पता नहीं चल रहा है कहाँ गाँव में ले आया। यहाँ पे स्कॉर्पियो भी इतनी तेज आ रही है बेंचोद। हालांकि सामने पहाड़ दिख तो रहा है भाई, छोटा सा अरावली हो शायद है। और अब ये जंगल में गाड़ पड़वाएगा मेरी। ये हमेशा ऐसे ही करता भाई, ये साला हमेशा उल्टे रास्तों से लेके जाता भाई गाड़ पड़वाने के लिए।
गए भाई अरावली, तुम्हें नहीं पता तो मैं बता दूँ, वी फाइनली रीच्ड आउट। व्हाट द फक, कितना खतरनाक ब्रेकर है भाई। अभी वो फक, कितनी दूर उड़ा रहा था भाई ये। अब इंजॉय करो भाई तुम पहाड़ों की राइड। कृपया गाड़ी धीरे चलाएं, समझे भाई, यहाँ पे आगे गाड़ी धीरे चलाएं। कबूतर उड़ा दिए भाई। तो तुम्हें नहीं पता भाई, यहाँ पे एक्सपल्स वाले बंदे ऑफरोडिंग करने के लिए आते हैं भाई। जिनके पास, जितनों के पास भी आपके एक्सपल्स वगैरह है, वो सब यहाँ आके भाई अपनी गाड़ी से ऑफरोडिंग वगैरह करते हैं। और यहाँ पे काफ़ी राइडर आते हैं, देखो ये रे, बहुत सारे बंदे आते हैं भाई यहाँ पे, बहुत सारे। भाई क्या व्यू है भाई, एक तरफ नदी, सॉरी नदी तो नहीं है ये, तालाब टाइप है कुछ, और एक तरफ पहाड़ है भाई सारे, ऊपर सन है, और ये प्यारा सा रोड मिट्टी के भाई। यहाँ पे एक साइड मिट्टी के पहाड़ है, एक साइड भाई सरकरे पहाड़ है। ओ यार गाय पीछे नहीं पड़ जाए, मुझे बंद करके निकालनी चाहिए। हल्ला नहीं, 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 हल्ला। सो लेट्स गो भाई। भाई देख रहे हो क्या बालू मिट्टी है। स्टोरी लगा दे, लद्दाख आ गया। गिद्दल के पानी में वो, यहाँ भी किसी ने जादू टोना कर रखा भाई। यहाँ पे शायद बंदे वहाँ देख रहे हो गाड़ी से ओवरलोडिंग टेस्ट करते हैं, यहाँ पे अपनी कार की कैपेबिलिटी चेक करते बंदे भाई। क्या प्यारी जगह भाई।
यही तो था। तो भाई अभी अब वापस जा रहे हैं। आज की वीडियो में यही था भाई, आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो गाइस।